सबसे पहले बात संवेदनशील मुख्यमंत्री मोहन यादव की बात करेंगे। मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री मोहन यादव की संवेदनशीलता मध्य प्रदेश से लेकर दिल्ली तक के सियासी गलियारों में चर्चा का विषय बनी हुई है। मध्य प्रदेश में जहरीले सिरप से अब तक 20 बच्चों की मौत हो चुकी है। हर दिन बच्चों की मौत का एक नया मामला सामने आ रहा है। आप कहेंगे कि 20 बच्चों की मौत के बाद मुख्यमंत्री मोहन यादव आखिर क्या कर रहे हैं? जवाब है कि वो संवेदनशीलता दिखा रहे हैं। सियासी संवेदनशीलता कैसी होती है वो बताने की जरूरत नहीं है। बच्चों की मौत को लेकर अगर मीडिया उनसे सवाल पूछ रहा है तो मुख्यमंत्री मोहन यादव गुस्सा दिखा रहे हैं, झल्ला रहे हैं। 20 बच्चों की मौत पर जिम्मेदारी कौन लेगा? इस सवाल के जवाब में मुख्यमंत्री मोहन यादव इसे कल की बात बताकर मीडिया को आंखें दिखा रहे हैं। मुख्यमंत्री की संवेदनशीलता का विस्तार से विश्लेषण करने से पहले आपको उनका बयान सुनवाते हैं। अरे भाई ये हो गए ना भी, कल की बात आप आज मत लाओ, उसको आज की बात करो ना यार। यहाँ पर मेरी बात तो सुनो भाई, तुम तो समझदार हो। मैंने कल आज वहाँ जा कर के जितनी प्रकार से हो सकता वो सब करा है। हम आज अपने पूरे दिन की बात करें, आप बात मान के चलिएगा, सरकार ने हर विषय का मौके पे जा कर के, यहाँ तक कि बड़ा आपको जानकारी होगी कि हमारे अपोजिशन की पार्टी के अध्यक्ष जी घर घर नहीं जा पाए, वो एक जगह बिठा के बात कर रहे हैं। हम तो हर एक के घर घर गए क्योंकि हमारी संवेदनशीलता है। हमारे लिए ये एक औपचारिकता कर्मकांड नहीं, इसलिए बेहतर से बेहतर हो सकता है। हमने कार्रवाई भी की, बाकी काम भी किया। तो मुख्यमंत्री मोहन यादव का बयान आपने सुना। अब इस संवेदनशीलता भरे बयान के शब्दों पर थोड़ा गौर कीजिएगा। जब मीडिया ने जहरीले सिरप को लेकर सवाल पूछा तो सीएम ने कहा, कल की बात आज मत लाओ। मेरी बात सुनो भाई, तुम तो समझदार हो। हम तो हर एक के घर घर गए क्योंकि हमारी संवेदनशीलता है। हमारे लिए औपचारिकता कर्मकांड नहीं है। माननीय मुख्यमंत्री जी, ये कौन सी बात हुई? क्या ये सब करने से प्रदेश के सीएम के तौर पर आपकी जिम्मेदारियों की पूर्ति हो गई? महोदय, किस मुखमंडल से आप ये सब बातें कर रहे हैं? अरे आप राज्य के मुखिया हैं, आप सिर्फ पीड़ित परिवारों को सांत्वना देने का काम करेंगे। भाई ये काम तो बाकी लोग भी कर रहे हैं। आपसे उम्मीद की जा रही है कि आप जहरीले सिरप से हुई मौतों के जिम्मेदारों के खिलाफ कड़ी कार्रवाई करें। आप कह रहे हैं कि हम घर घर जाकर संवेदनशीलता दिखा रहे हैं, ये भी कह रहे हैं कि कल की बात आज मत लाओ। रुकिए, आपको एक रिपोर्ट दिखाते हैं, फिर हम बताएंगे कि संवेदनशीलता होती क्या है। अरे भाई ये हो गए ना भी, कल की बात आप आज मत लाओ, उसको। मौत आपके लिए कल की बात हो गई? क्या आप इतनी जल्दी भूल गए कि आपके राज्य में 20 बच्चों ने जहरीला सिरप पीकर दम तोड़ा है? चलिए कोई नहीं, आप बड़े लोग हैं, आप बच्चों की मौत भूल सकते हैं। इस बच्ची के माता पिता वो मौत कैसे भूलेंगे? बताइए, कल तक जिस बच्ची की अटखेलियों से घर का आबाद रहता था, आज वहां मौत का मासम पस रहा है। अभी कुछ दिन पहले की बात थी जब 2 साल की योगिता अपनी नन्ही नन्ही नादानियों से अपने माता पिता के चेहरे पर मुस्कान ला रही थी। वो योगिता आपके सरकारी अस्पतालों का जहरीला सिरप पीकर मौत की नींद सो गई। सीएम साहब जानते हैं उसके आखिरी शब्द क्या थे? पापा घर ले चलो। अब इस तस्वीर को देखिए। ये तस्वीर 7 साल की मासूम अतिया खान की है। अतिया के माता पिता के पास बस उसकी तस्वीर बची है क्योंकि अतिया तो जहरीला सिरप पीकर उनसे दूर जा चुकी है। मुख्यमंत्री जी, मध्य प्रदेश में तो अतिया को इलाज तक नहीं मिला। माता पिता किसी तरह इलाज के लिए नागपुर लेकर गए लेकिन बच्चे की जान नहीं बच सकी। उसको फीवर आ रहा था, चक्कर आ रहे थे, उल्टियां आ रही थी, शरीर में लुस्तपन था। 2 अस्पताल में लेके गए पर उन्होंने बाहर की बाहर लौटा दी कि ये केस बहुत ज़्यादा बिगड़ चुका है, आप इसे मेडिकल कॉलेज ले जा लीजिए। अभी ये सब देखकर भी क्या आप यही कहेंगे कि कल की बात है आज मत लाओ? अरे भाई ये हो गए ना भी, कल की बात आप आज मत लाओ, उसको। मध्य प्रदेश का छिंदवाड़ा वो जिला है जहां सिरप से सबसे ज्यादा मौत हुई है, इसलिए यहां घटना की तपिश ज्यादा देखी जा रही है। बुधवार को समाजवादी पार्टी ने स्वास्थ्य मंत्री राजेंद्र शुक्ला के खिलाफ प्रदर्शन किया। राजेंद्र शुक्ला का पोस्टर जलाया और जमीन पर चिपका कर उस पर गुस्सा दिखाया। मध्य प्रदेश के अंदर
सरकार पिछले कई सालों से पदस्थ है, लेकिन किसी भी प्रकार की स्वास्थ्य में किसी भी प्रकार की सुविधाएं नहीं, हर तरफ भ्रष्टाचार है। तो जिसी को लेकर आज समाजवादी पार्टी ने मालवीय चौक में राजन शुक्ला का बुक किया है और उनसे इस्तीफे की मांग की है। और अगर आने वाले समय में राजन शुक्ला इस्तीफा नहीं देते हैं तो आने वाले समय में समाजवादी पार्टी उनका पिंडदान भी करेगी। आरोपी कंपनी जो दवाई बनाने वाली कोल्ड ड्रिंक बनाने वाली कंपनी है, उसके ओनर को गिरफ्तार करने के लिए छिंदवाड़ा से पुलिस की टीम चेन्नई और कांचीपुरम पहुंच चुकी है और कड़ी से कड़ी कार्रवाई की जा रही है। हमारे सबकी सामूहिक जवाबदारी है। मैं अपने पक्ष के लोगों से भी और प्रतिपक्ष के लोगों से भी कहना चाहता हूं कि चुनाव तो 5 साल बाद आता है, लेकिन चुनाव के बीच में हमारी परस्पर समझ भी बढ़ी रहे, सहानुभूति भी रहे और एक दूसरे की जानकारी के आदमी सकारात्मक आलोचना का कोई बुरा नहीं मानता है। मुख्यमंत्री जी रुकिए, कुछ और तस्वीरें देखते जाइए। देखिए आपके राज्य में हेल्थ सिस्टम की क्या हालत है। आपके राज्य की ड्रग टेस्टिंग लैब खुद बीमार होकर आईसीयू में पड़ी है। आप देखिए इसके अंदर क्या मशीनरी है। ये जो लैब है, इस मशीन के अंदर, ये इस वैन के अंदर आपको दिखाई दे रही है, जो कि अब किसी काम की नहीं है, जो कि अब कंडम स्थिति में यहाँ पर पड़ी हुई है, जिसका कोई इस्तेमाल हो नहीं रहा है। ये ऐसी हालत में खड़ी हुई है जिसका अब कोई उपयोग नहीं है। इतना सब कुछ देखने के बाद भी आप यही कहेंगे कि कल की बात आज मत लाओ। अरे भाई ये हो गए ना भी, कल की बात आप आज मत लाओ उसको। तो मुख्यमंत्री जी, आपने 20 बच्चों की मौत पर अपनी संवेदनशीलता तो दिखा दी। अब हम आपको बताते हैं कि संवेदनशीलता का असल मतलब होता क्या है। एक राज्य में सरकारी सिरप पीने से 20 बच्चों की मौत का मतलब क्या होता है। एक राज्य के सीएम के तौर पर आपकी संवेदनशीलता होनी चाहिए थी कि जैसे ही बच्चों की मौत का पहला मामला सामने आया, आप फौरन इसके जिम्मेदारों के खिलाफ कड़ा एक्शन लेते। उल्टा आप सवालों से भाग रहे। आपकी संवेदनशीलता यह होनी चाहिए थी कि पहला मामला सामने आते ही स्वास्थ्य विभाग के लापरवाह अधिकारियों को बर्खास्त कर दे। आप कह रहे हैं कि कल की नहीं आज की बात करो। आपकी संवेदनशीलता यह भी होनी चाहिए कि इतनी बड़ी चूक कैसे हुई, फौरन इसकी पूरी जांच करवा दें। आप कह रहे हैं कि मैंने एक एक घर जाकर मुलाकात की है। आपकी संवेदनशीलता यह होनी चाहिए कि पीड़ित परिवारों को न्याय का भरोसा देते। आप कह रहे हैं कि विपक्षी पार्टी के अध्यक्ष पीड़ितों के घर जाकर नहीं मिले। वैसे आपको संवेदनशीलता दिखाने की जरूरत नहीं है। हम समझ रहे हैं कि आप सियासत पे काफी बिजी हैं। आपकी तस्वीरें ही आपकी व्यस्तता का बखान कर रही हैं। तस्वीरें क्या, हमारे पास एक वीडियो भी है जिसमें आपके खिलाफ आपके ही राज्य के एक धर्मगुरु की शिकायत है। वो भी कह रहे हैं कि उनके बुलाने पर आप वक्त देकर भी उनसे मिलने नहीं पहुंचे। शायद आपके पास समय नहीं होगा। गौर करने वाली बात यह है कि मध्य प्रदेश के स्वास्थ्य मंत्री यहां जरूर पहुंचे थे, क्योंकि वो 20 बच्चों की मौत से शोक में जो है। आप मुख्यमंत्री तक बात पहुंचाए। मुख्यमंत्री का आना था, लेकिन क्या पता उनकी इच्छा कुछ बाधा रही होगी, कुछ काम आया होगा। हमने तो कोई बात करी नहीं। तपन जी भाई साहब ने बात करी थी, हमने निमंत्रण भी नहीं दिया। निमंत्रण तपन वोमिक जैन ने दिया। नहीं, अभी जोड़ने की जरूरत नहीं है, कोई जरूरत नहीं है जुड़ने की। जिनके पास 2 घंटे ऐसे सेवा प्रकल्प में नहीं है, तो ऐसा व्यक्ति हमारे मंच में नहीं चाहिए, चाहे कोई भी हो, कोई भी हो, हमको नहीं चाहिए। वो आपको राजनीति करना होगा, हम तो भगवान की नीति कर चलने वाले लोग हैं। जिनको राजनीति करना, वो परिक्रमा करे, प्रशंसा करे। उनको जोड़ने के हमको यहां से आपको उनको नमन करते हैं। आपको आने की जरूरत नहीं है। मेरी मां भगवती बेटी है। अरे महाराज जी, हम आपके बच्चे हैं, आपसे तो माफी मांगते रहेंगे। हम तो राजकाज में आपने काम पर लगाया। अब ये तो आप जानो, आपने आपस फंसाई तो आप निपटते रहो। अब आप खुश रहो या नाराज, ये सब आपके सिर पे है। हम तो क्या मालूम, आप ही तो आशीर्वाद दे तो आगे बढ़ो, आगे बढ़ो। आप आगे बढ़ाओ, बोलो दूसरे किसके पास जाना। और आप नाराज रहो या खुश, आप सदैव आशीर्वाद देते रहोगे, इस उम्मीद के साथ मैं बात भी कर रहा हूँ। मध्य प्रदेश में ये तो गनीमत है कि मुख्यमंत्री और सरकार मान रही है कि खांसी के सिरप से बच्चों की मौत हुई है। इससे उलट बीजेपी शासित राज्य राजस्थान की भजनलाल सरकार तो सिरप से मौत मानने को तैयार तक नहीं है। राजस्थान सरकार अभी जांच में बिजी है।
प्रदेश के भरतपुर और सीकर जिले में खांसी का सिरप पीने से बच्चों की मौत हुई है, लेकिन सरकार शायद इन्हें छिपाने की कोशिश कर रही है। खांसी की दवाई लेके सो गया, 3 बजे लगभग उसको चेत हुआ, मम्मी ने 2 घूंट पानी की पिला के फिर वो वापस सो गया। अब 5 बजे जैसे सब बच्चे उठते हैं स्कूल में जाने के लिए, वो भी उसको भी उठाया गया तो वो उठा नहीं, बेहोशी अवस्था में निकला। इस पे जो है ना कार्रवाई होना चाहिए, केसी संस पे कार्रवाई होना चाहिए, इस पे भारी जुर्माना होना चाहिए। मैंने दवाई लेके वहाँ से और घर आ गया, खांसी की दवा दे दी उसके लिए, घर पे खाट पर आराम करने सो गया तो उसके बाद बेहोशी हो गया, मतलब जगह ही नहीं था वो। दवाई लाई डिस्पेंसरी पे 2 रुपये साथ लेके गई, ये पैसे लुटा के गोदी में रखे वो बेड पे सो रहो यानी कि सो को दूध पिला के यानी सुबह दियो तो गैर वो सेगोवाना हो सही ना करो दवाई के पीछे। अब कोल्ड कफ सिरप के मामले में WHO की भी एंट्री हो गई है। WHO ने कफ सिरप पर स्पष्टीकरण मांगा है। इसी के साथ वक्त इस खबर पर सोशल मीडिया के ओपिनियन का है, तो यूजर्स लिख रहे हैं कि इस देश में यह साबित हो चुका है कि किसी की भी जान की कोई कीमत नहीं है। आप सरकार के लिए मात्र एक नंबर है। छोटी छोटी शिकायतों में घरों पर बुलडोजर चलाने वाली सरकार 20 मासूम बच्चों की मौत पर कहां छिपी है। मध्य प्रदेश में बच्चों की मौतों से भी सरकार की आंख नहीं खुल रही। तो ये इस खबर पर सोशल मीडिया का नजरिया है। ABP न्यूज आपको रखे आगे।